और ऐसे ऐसी आवाजें आती है अंदर से। बहुत सारी घटनाएं हुई। काम चालू है, गाइस, टिप रहे हैं, ब्लास्ट हो रहा है। शायद हो भी सकता है क्योंकि पुराना एक ऐसा प्लांट है जो कि कई वर्षों से बंद पड़ा हुआ है और इसमें जाने का सख्त माना किया गया है। आइए हम लोग देखते हैं अंदर जाकर क्या इसका नज़ारा है। और एक अंधुनी उसमें चीज रखा हुआ है जो कि आप वीडियो में बने रहे। इस प्लांट में ऐसे ऐसे रहस्यमय चीजें हैं जो कि आपको हम दिखाएंगे और उजागर करेंगे। लेकिन ये इस प्लांट में अभी तक सख्त मना किया गया है कि अभी इस प्लांट में जाना मना है, लेकिन हम लोग जा सकते हैं, हम लोग का अलाउ है और जाकर अंदर दिखाएंगे कि आप लोग को कैसा कैसा दृश्य। बहुत वर्षों से पुराना है प्लांट है। तो चलिए लेकर चलते हैं अंदर और दिखाते हैं। एक और बात बताएंगे आपको, बने रहिएगा वीडियो में, बीच में आपको टर्न छोड़ते रहेंगे कि क्या हुआ है, बाद में पता चल जाएगा आप लोगों का। चलिए चल। बाथरूम का हाल कुछ ऐसा है, अंदर से आपको दिखाएंगे कितना ज्यादातर अधिक देख लीजिए यहाँ से। और इसके अंदर कैसे क्या लिखा है यहाँ पर, प्रवेश निषेध, इस क्षेत्र में प्रवेश प्रबंधित है, बिना उनको किसी भी व्यक्ति को प्रवेश सख्त माना है, उल्लंघन करने पर नियम कार्रवाई की जाएगी। तो हम लोग इतना भी नहीं चाहेंगे क्योंकि यहाँ पर खतरे का भोज है ज्यादा है इसमें। तो हम लोग चलते हैं, आपको अगला घर देखिए। यहाँ से जिस तरह से आवाजें आती है और यहाँ से जैसे लगता है कि धुआं निकल रहा है और यहाँ से ज्यादा धुआं निकल रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कुछ भूतिया सीन हो। और अभी बाद में बताएंगे यहाँ पर क्या हुआ था, क्या नहीं, कैसे हो रहा है। और आगे चलते हैं, आपको अगला दिन दिखाते हैं। कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, ध्यान रखते हुए यहाँ से रहना सख्त माना किया गया है। और ये देखिए बैठने रूम है जो कि बहुत साल से अभी चल रहा है, थोड़ा बहुत ध्यान रखते हैं, इसलिए चल रहा है गाइस। तो चलते हैं अंदर, आपको दिखाते हैं। देखिए पैनल रूम है, ये पैनल रूम हो गया आपका इलेक्ट्रिक एनसीसी रूम। और बहुत खतरनाक खतरनाक होगा, अभी आपको दृश्य दिखाएंगे। ऐसा ऐसा दृश्य है कि अभी आप देखेंगे तो बोलेंगे कि अरे यार अभी बहुत सारा ऊपर लगता है कि 4-5 मंजिला है, जो कि ऊपर जाएंगे तो बहुत डरावनी डरावनी ऐसी जगह है जो आपको दिखाएंगे। चलिए चलते हैं। तो गाइस यही कोयल यार्ड है और इसी में से कोयला डलाता है और यहाँ से जाता है बॉयलर में। बॉयलर में जाने के बाद वहीं से बिजली उत्पन्न होता है। लेकिन पुराना प्लांट होने के कारण देखिए इसमें पानी भर चुका है और पूरा एकदम देख रहे हैं ऊपर का जो सीढ़ी है कितना जकड़ गया है, लोहा भी है। और बहुत सारा नजारा ऐसा ऐसा है कि आप देखेंगे तो चौंक जाएंगे। तो चलिए चलते हैं। हमको भी डर लगता है, रात का सीन कुछ और नहीं रहता है, रात में तो लाभ ही नहीं है, इसलिए दिन में हम लोग आए हैं। और दिन में भी बहुत डर लगता है। अभी आप लोग यहाँ से आएंगे तो देखेंगे तो डर लगेगा, जो रहता है पास में उसी को महसूस होता है। और ये देखिए ये कितना अंधेरा है यहाँ पर, बहुत सारा अंदर में केबल भी पड़ा हुआ है। और यहाँ देखिए बंद है, बहुत साल से बंद है, ये बहुत साल से बंद हुआ है। तो गाइस हम लोग फाइनली आ गए हैं दूसरा फ्लोर पर और दिखाते हैं यहाँ का कुछ ऐसा ऐसा रस्मय चीजें। बहुत सारी ऐसी ऐसी जगह है जो कि अभी तक कोई गया भी नहीं है। हम लोग खास दिन में आ गए हैं, लेकिन नाइट में तो आना ही नहीं। मतलब नाइट में ऐसा लगता है, अकेले आप आएंगे तो समझ लीजिए कि ऐसा लगता है कि कोई आपके पीछे है, आगे है, ऐसा ऐसा सीन देखने को मिलता है। इसमें अभी भी बिजली है और बिजली आती है। तो हम लोग तो अभी यहाँ पर कोई के जैसे परमिशन से नहीं आए हैं, अपनी इच्छा से आए हैं। और अगर कोई हम लोग को देख भी लेगा और कि अंदर आए हैं, चाहे कुछ भी हो जाएगा तो कार्रवाई हम पर भी हो सकती है, क्योंकि हम लोग का अभी बाहर ही देखना है, अंदर नहीं आने का परमिशन है। तो चलते हैं। अभी बिजली अभी इसमें है, बहुत सारी स्विच भी है, इधर उधर छेड़छाड़ नहीं करने का इजाजत है। अगर इधर उधर होगा तो बहुत सारा कुछ गड़बड़ हो सकता है। और देखिए कितना पुराना हो गया है, ये सब पूरा ये सीढ़ी था, ये सब कबाड़ हो गया है, पूरा लग रहा है कितने वर्षों से
हम लोग का यहाँ से देखिए अलाउ नहीं है, तभी देखिए यहाँ पर पोस्टर लगा हुआ है प्रवेश निषेध, यानी कि इस क्षेत्र में हम लोग का आना प्रतिबंध है, मना किया गया है। लेकिन हम आपको आगे और चलकर दिखाते हैं कैसा दृश्य रहता है। और इधर देखिए हम लोग ये नीचे से आए हुए हैं और नीचे का ये सीन है, और चलते हैं यहाँ अंदर, यहाँ से प्रवेश करते हैं। आवाज कर रहा है हेलो, ना आवाज गूंज रहा है, बहुत आवाज सुन रहा है। कितना बड़ा है, हॉल के टाइप का है, हॉल जैसा टाइप का है। तो ये रहा आपका पहला कंट्रोल रूम, जो कि क्या हुआ बे? ये दरवाजा खुला तो वो दरवाजा खुल गया। अरे सही में यार, ये दरवाजा खुला तो वो दरवाजा खुल गया। कोई गड़बड़ तो नहीं है? कोई था क्या उसमें? नहीं यार, लगा ऐसा ऐसा बोला ना। यही हॉल है गाइस, और ये लगा हुआ है वेट करने वाला, SWL इसका नाम है। आवाज आ रहा है, पी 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 कर रहा है। मशीन चालू है इसलिए, लाइट मशीन चालू है। तो ये पैनल रूम है और इसमें अभी मशीन चालू है, इसमें अलाउ नहीं है जाने का, क्योंकि बटन उटम इधर उधर हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से लिफ्ट था पहले, बहुत साल पुराना, देख रहे कितना जंग लग गया है, बहुत खराब हो गई है सब चीजें। देखिए ये सब यहाँ देखिए पंछी कितने सालों से देखिए ऊपर कहीं घोंसला बना के रहती है, कबूतर रहता है। देखिए कितने सालों से बंद पड़ा है, कैसा है इसमें कंप्यूटर है, अभी भी सिस्टम लगता है इसमें चालू है, हो सकता है पैनल से कुछ जुड़ा हुआ है तो चालू है। ये इसमें अलाउ नहीं है, ये बंद है। ये सर्वर रूम है, EMS बंद है। और ये देखिए अभी पैनल ही रूम है एक तरह से। यहाँ बहुत पुराना, जैसे कि अभी तो ये लगता है रिपेयर हुआ है। तो चलिए चलते हैं, यहाँ से कुछ अलग सीन दिखाई देगा आपको। देखिए सीन कुछ ऐसा है, प्लांट का अपना सीन, बहुत पुरानी है। देखिए कितने ये ऊपर का छावा जो है खराब हो गया है। तो दिखाते हैं अगला दृश्य, जो कि मतलब यहाँ से जो भी मटेरियल आता है, मेन गेट, मटेरियल का मेन गेट, और यहाँ पर मतलब नई नई मटेरियल रखा जाता है। और ये जो मशीन लगा हुआ है, यहाँ से ऊपर की तरफ खींचता है और इधर मशीन लग जाता है, या कहीं इधर से मशीन झगड़ा हुआ है, इधर आएगा नीचे, लोड होगा गाड़ी से, इसके बाद चला जाएगा। तो आइए मशीन का जो बोर्ड है उसको चेक करते हैं। अभी भी शायद लगता है बोर्ड ये चालू काम करता होगा, काम चालू है करता है कि नहीं करता है। आइए देखते हैं टिप पर बटन गाइस टिप रहे हैं, देखते हैं ब्लास्ट हो रहा है कि नहीं, शायद हो भी सकता है क्योंकि पुराना प्लांट है। थोड़ा देखते हैं टिप पर। सही आवाज आ रहा है, वो चालू है चालू है चालू है। कई वर्षों से प्लांट ये पड़ा हुआ है, फिर भी लाइन करंट वगैरह है इसमें। बंद होने के कारण भी यहाँ पर देखिए लाइन है इसमें, अभी भी ये चल रहा है। और कुछ छेड़छाड़ मत कर रहा ना, कुछ हो जाएगा। अगर ये तेजी से मेरी तरफ आएगा तो हमको ले लेगा, छोड़ दे। इसमें हम लोग को कुछ मालूम नहीं है गाइस, तो देखते हैं दूसरा बटन चिप का खाने नहीं करने का। छोड़ छोड़ बंद कर, काम तो कर रहा है, यानी कि ये ब्रांड सामान लगा हुआ है इसमें। चलिए लेकर चलते हैं 3 फ्लोर पर और आपको दिखाते हैं ऐसा दृश्य जो कि आपने देखा नहीं होगा, क्योंकि वहीं पर मौत हुआ था और वहीं हम लोग जाएंगे। आप लोग हमारे ब्लॉग्स में बने रहिए। तो गाइस हम लोग चलते हैं 3रा फ्लोर पर और दिखाते हैं वहाँ की अनहोनी चीज क्या है, रहस्य क्या है। आप लोग मेरे ब्लॉग्स में बने रहिएगा। तो ये लेकर चलते हैं। ये पुराना बॉयलर है, जिसको बोलते हैं बॉयलर का मतलब होता है कि यहाँ से चिंगारी पैदा है, यानी कि लाइन बिजली का यहीं से उत्पादन होता है। और यह जो पुराना है प्लांट, इसमें थोड़ा जकड़ गया है, लोहा हुआ टूट के गिरने लगता है कभी कभी। हेलमेट तो हम लोग नहीं लगाए, लेकिन फिर भी देखिए अगर सही सलामत से बच के जा रहे हैं ताकि कुछ अनहोनी घटना हम लोग के ऊपर नहीं हो। तो वही एक रूम है, पुरानी चीजें रखा हुआ है और दिखाते हैं कैसा कौन कौन सामान रखा हुआ है। ये देखा
थोड़ा लग रहा है कि इसमें कुछ रखा हुआ है, अभी कुछ खोले नहीं है, लेकिन खोल कर देख रहे हैं थोड़ा लाठी के साथ, क्योंकि पुराना प्लांट है तो जानवर उनावर भी इसमें आ सकता है, इसलिए लाठी ले लिए हैं हम लोग। देखते हैं। तो भाई सामान इसमें रखा हुआ है, हम लोग सोचे कि आज पुराना प्लांट है तो भाई सामान है भाई। तो गाइस ये फाइनली हम लोग यहाँ आ गए हैं। ऐसी ऐसी रस्मई चीजें यहाँ पर, और यहाँ पर सामान ऐसा ऐसा रखा है पुराने पुराने अंदाज में कि क्या बोले हम। ये देखिए गाइस, यहाँ पर ये कुछ सीडी है। ये TV देखिए टाइप पर 1998 का टीवी। ये देखिए टीवी बहुत साल का पुराना है, पहले आज चलता का था। टीवी है जो कि पूरे एलईडी बड़ा बड़ा इंच में आ गया है। ये देखिए हमारे प्लांट, जो पुराना प्लांट है 1968 से बंद पड़ा हुआ है, तो ये पुराना टीवी भी रखा हुआ है। और ये देखिए आज के डेट में तो कितना सारा मशीन भी आ गया है, लेकिन ये मशीन भी रखा है इंडस्ट्रियल कंप्यूटर 610 इंच का। और ये जो है ये मशीन सब पुराना जो खराब हो गया है इसमें रखा हुआ है। इसको बोलते हैं कि न्यू चीपर, ये पोस्ट का नाम है न्यू चीपर। तो आइए, और काफी बेहतरीन सीन है, उसको भी आपको रात में आने पे यहाँ पे समझ लीजिए क्या होता है। और यहाँ पर ऐसी ऐसी कुछ रस्माई चीजें बातें हुई है जो हमको अगले वीडियो मतलब कि आपको बताएंगे लास्ट में क्या हुआ है। देखिए काफी पुराना होने के कारण, यहाँ पर देखिए कितनी जंगें लगी हुई है। ये देख रहे हैं जंग छूट गई है। कभी भी कुछ भी हो सकता है, यानी कि कभी भी कुछ भी यहाँ से ये गिर भी सकता है, और गिर जाएगा तो हम लोग तो समझ नहीं क्या हो सकता है। इतनी पुरानी है, आप लोगों के चलते केवल बस हम लोग आए हैं यहाँ दिखाने के लिए, नहीं तो हम यहाँ आते ही नहीं है। ये देख रहे हैं कितना झरझरा गया है, पूरा ये गिर भी सकता है अगर पूरा खत्म हो गया है। देख लीजिए कितना है, ये देखिए कैसा कैसा हाल हो रखा है। हम लोग आज तो दिन में आ गए, लेकिन नाइट में नहीं यहाँ आ सकते हैं। ऐसा ऐसा हुआ है क्या हम बोले। और देखिए गाइस, देखिए कितनी सारी ये सब देख रहे हैं, कितना ये टुकड़े मिलेंगे आपको ये लोहे का। ये सब जंग लग लग के गिर गया है, क्योंकि 10 साल हो गया ना। 10 साल में कोई नहीं टिक पाएगा ना, ये कंपनी बंद है, ये प्लांट ही बंद है, इसीलिए देख रहे हैं कितना ऊपर में कितना ये सब गिर जाएगा। कभी भी कुछ भी हो सकता है, यानी गिर भी सकता है। तो चलिए चलते हैं आगे लेकर आपको, और ऊपर सोचते हैं जाने के लिए। क्या ऊपर जा सकते हैं? हाँ? जा सकते हैं, बट थोड़ा बहुत खतरों का खेलना पड़ेगा, क्योंकि ये जो है ये टूटा हुआ है और जाने में थोड़ा रिस्क भी है। चलिए देखते हैं, आप लोग के लिए हम लोग कहीं भी जा सकते हैं। चलो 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 दिखा। तो चलते हैं 5वां फ्लोर पे और दिखाते हैं, लेकिन काफी अंधेरा है यहाँ पर सीट ऊपर, और अभी तक तो हम लोग गए नहीं है। क्या आवाज कहाँ से आई? वही तो बात सुनकर मेरे को भी फट के 4 हो गई। चलिए चलते हैं, काफी डरावनी चीज है, यहाँ डर लग रहा है, जैसे हम लोग मौत को बुलावा भी दे सकते। देखिए गाइस डर तो लग रहा है, बट ये देखिए कितना गिर गया सीमेंट यहाँ, यानी कि यहाँ पर कुछ भी गिर सकता है, कपार फूट सकता है और एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो हम लोग हैं मौत से खेलने वाले, मौत से बिहारी है, बिहारी। और बिहारी है, प्लस बिहारी है। तो देखिए कितना सारा पुराना मोटर भी रखा हुआ है। ये कौन सा सीन है यार? यहाँ कोयला, मतलब यहीं से कोयला आता है, या चिप्पर है ये चिप्पर। अच्छा अच्छा, समझ गए। कोयला इसमें आती है और इसी से बिजली उत्पन्न होता है। देखिए गाइस, यहीं से बिजली उत्पन्न होता है, कोयला से बिजली उत्पन्न होता है। आप लोग तो सिर्फ सुने होंगे कि कोयला से बिजली उत्पन्न होता है। यहाँ से सीन दिखा दो, कंपनी का नया प्लांट का उधर। देखिए गाइस, हम लोग काफी ऊपर आ चुके हैं। चल चल फोन उधर मत, सामान गिर जाएगा तो बस का। तो गाइस हम लोग फाइनली
यहाँ तक तो पूरे दिखा दिए और चलते हैं नीचे। और कुछ रूमें हैं जैसे रसमय चीजें हैं उसमें, वो दिखाते हैं आपको। वैसा भूतिया डरावना चीजें हैं क्या आप बोलेंगे कि अभी तो दिन है, नाइट रहता तो यहाँ को तो आने के लिए हिम्मत नहीं होता। नाइट में हम लोग क्या आता है तो ऐसा ऐसा आवाजें आती रहती है कि क्या बताएं हम लोग। जैसे आप लोग कोई मूवी में देखे होंगे वैसा सीन निकल। ये देखिए अंदर का पूरा अजीब सीन सा है और गजब लगता है। देखिए हमारे और एक भी भाई जी आगे, क्योंकि यहाँ पर जानते हैं कि बहुत सारा सुरक्षा को लेकर यहाँ पर ज्यादा लोग रहते हैं और राउंड लगाते रहते हैं हरदम। और हमारे फायरमैन भी आगे हैं और फायरमैन देखिए वहां पर आ रहे हैं। तो फायरमैन भी चलते हैं, पूछते हैं क्या करने आए हैं। उनका कुछ अलग ही काम रहता है, जो कि फायर वालों टेंट रहता है इधर, तो संभालते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर आए हुए हैं, खोलेंगे इसको, थोड़ा साफ करेंगे। कहाँ जा रहे हैं सर? आगे में? हाँ तो अभी आगे में जाएंगे तो आएंगे तो काफी दिखाएंगे आपको। तो आगे चलते हैं हम। तो फोन आ गया, रुक जाइए। क्या फोन आ गया? सर का फोन आ गया। हेलो, हाँ सर। कहाँ? केबल कट गया है? हाँ तो थोड़ा केबल तो कटा ही था ना, और एक जगह। ठीक है सर, आते हैं। तो काफी रात हो गई है और शाम का भी 6:30 हो गया है। तो अभी हम लोग आए हुए हैं ऐसे तो देखने के लिए कि कैसा जीवित रहता है। देखिए सामने अभी आए हम लोग तो जस्ट इतना आवाज आया ना जोर से कि क्या बोले, लेकिन कबूतर था तो कोई बात नहीं। और देखिए यहाँ से खुफिया रास्ता है जो कि जाएगा, तो हम लोग अगले वीडियो में दिखाएंगे। अगर इस वीडियो पर करीब 100 लाइक भी आते हैं तो हम लोग और वीडियो बनाएंगे जो कि ऐसा ही सेम प्लांट दूसरे स्थान पर है और वो ज्यादा भयानक है और उसके ऊपर में नहीं है, अंदर है, वो अंडरग्राउंड है। तो इसके लिए हमको 100 लाइक चाहिए। 100 लाइक पूरा होते ही हम अगला वीडियो, न्यू वीडियो बनाएंगे और बहुत सारे अंदाज में बनाएंगे और जाकर आपको बहुत सारी चीजें दिखाएंगे वहाँ कैसे अंदर में क्या क्या है।